वर्तमान आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। वर्तमान जहाँ सूचना मिली मालकानगिरी जिले में अटकी रही दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु ग्रीष्म लहरी लगी आग को बढ़ी पारि ना बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना मिली। तेबे आग को यह ओडिशा रे केते प्रतिशत प्रभाव पकेब क्यों जिले में अधिक मात्रा वर्षा बता नहीं वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली आग को जाऊनी दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु मालकानगिरी जिले में अटकी रही दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु एथर अलस मौसुमी आसीथिला किंतु मालकानगिरी में प्रवेश करने पर पाग अनुकूल नथिबा जोगु एबे मौसुमी वायु आउ आग को बढ़ी पारुना। एपटे कलबल करुछि ताती पश्चिम में हड़हड़ खरा सांग को उपकूल में असह्य गरम एवं गुलगुली होउछि। 4 दिन जाए तातीरु निस्तार नहीं बोली जणा पड़िछि। 2 दिन जाए पागरे विशेषकर परिवर्तन हेबार संभावना नहीं। यह परे धीरे धीरे तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइबारे लागिछि। ग्रीष्म लहरी नहीं आज ओडिशा रे किछि जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर दैछि भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर। तेबे केउं जिला जानंतु बालेश्वर, नुआपड़ा, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ और मयूरभंज जिले में येलो वार्निंग जारी कर दैछि। 4 दिन जाए राज्य में अधिकांश अंचल में उष्म और आर्द्र वायु प्रभाव जारी रही। यह फल प्रबल गरम एवं गुलगुलीर अनुभूति होउछि। एने विभिन्न जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि इस समय मध्य कालबैशाखी प्रभाव में प्रभाव पड़िबो बोली जणा पड़िछि। आज कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा और नवरंगपुर में 1-2 स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो बोली जलवायु केन्द्र सूचना देइछि। सेतिपई आपण माने अलर्ट रहंतु। तो यह थिला आज मुख्य खबर। आपण माने केउं जिल्लारू आम वीडियो को देखुछंती, आपनक अंचल रे वर्षा एवं खरार परिमाण केउं भली रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। वीडियोटी भल लगी वीडियो को लाइक करूँ, सहित वीडियो को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप अच्छे प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुं ताले चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाई परिबे। ब्री रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।